नमस्कार दोस्तों, मैं मीता एक बार फिर आपका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर। मित्रों, जैसे जैसे मौसम ने करवट ली है, बारिश का आनंद सबने लिया, लेकिन साथ ही शिकायतें ढेर सारी आ गई हैं उन बीमारियों की जो इस बदलते मौसम के कारण हो रही हैं। मुख्य रूप से हैं सर्दी, जुखाम, वायरल फीवर, दमे की शिकायत। ये सब बहुत कॉमन शिकायतें आ रही हैं हमारे पेशेंट की। तो इसलिए आज हम ये जूस बना रहे हैं, हर्बल जूस, जिसमें हम ले रहे हैं। हम कोशिश हमारी ये है कि अंदर से शरीर की इम्यूनिटी पावर को बढ़ाएगा और जो पैरासाइट्स हैं उनको ख़त्म करेगा। पहली औषधि में हमने यहाँ दिखा रहे हैं अड़ूसा। अड़ूसा मित्रों बहुत ज़्यादा हेल्प करता है कफ खांसी के मामले में। ये इस तरह से होते हैं इसके पत्ते, और ये मुख्य रूप से मदद करता है रक्त विकारों को दूर करने में, क्योंकि जो भी टॉक्सिन्स हैं वो ब्लड के माध्यम से पूरे शरीर में फैलते हैं, तो ये सबसे पहले उन पर अटैक करके रक्त को शुद्ध करता है और हृदय को स्वस्थ रखता है। कफ, पित्त, स्वर के जो दोष हो जाते हैं, खांसी, ज्वर, वमन, उल्टी, इवन कोढ़ आदि तक की समस्याओं में भी ये रामबाण दवा है। ये कफ को पतला करके निकालने में मदद करता है, जिससे कफ रक्त के साथ, और अगर मान लो रक्त के साथ भी रक्त आ रहा हो किसी का कफ के साथ, तो ये उस समस्या को भी ठीक कर देता है। इसका जो जूस है इसमें इतनी ताकत है। और जो श्वास नली है ये उनको थोड़ा सा फैलने में मदद करता है, जिससे जो दमे के रोगी हैं उनका सांस फूलना कम हो जाता है। मित्रों, दूसरी जो औषधि है वो जैसे सभी जानते हैं बहुत फेमस है, वो है गिलोय। यहाँ मैंने नीम गिलोय ली है। एक्चुअली आप इसकी बेल को जिस पेड़ पे चढ़ाएंगे ये उसके गुण ले लेती है। तो ये है मित्रों नीम गिलोय, और इसको इस तरह से कट करके हम यूज़ करेंगे। लगभग एक हथेली के बराबर का तना एक व्यक्ति के जूस के लिए काफ़ी होता है, और इससे आँखों की रोशनी बढ़ती है। त्रिफला के साथ इसका काढ़ा बनाने से कब्ज को दूर करता है, बवासीर से बचाता है, मूत्र रोगों में सहायक है, लीवर की समस्या को ठीक करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाता है, और ये खून को साफ़ करती है। और जो माताएं बच्चों को दुग्धपान करा रही हैं, अगर वो इसका जूस पीती हैं तो उनके दूध में वृद्धि होती है। साथ ही साथ उस शिशु की जो इम्यूनिटी है वो भी बढ़ती है। ये कफ़ की समस्या से बहुत निजात दिलाती है, मोटापा कम करने में मदद करती है, खुजली की समस्या को दूर करती है, रक्त को साफ़ रखती है, पीलिया रोग भी जड़ से ख़त्म कर सकती है अगर इसका 3 से 4 बार इसका जूस पिलाया जाए। इसमें कैल्शियम, प्रोटीन, फास्फोरस और इसके तने में स्टार्च भी पाया जाता है। इसमें एंटीबायोटिक व एंटीवायरल गुण होते हैं जो शरीर की कई तरह के रोगों से रक्षा करते हैं। हीमोग्लोबिन बढ़ाने में मदद करती है। कान में अगर दर्द हो रहा हो तो गिलोय के जूस की कुछ बूंदें डालने से आराम मिलता है। तीसरी औषधि यहाँ मैंने ली है कालमेघ। ये उन लोगों को यूज़ करना है जिनको फीवर भी आ रहा है, इसके साथ जिनको बुखार की समस्या है। वैसे ये कफ़ के लिए भी मदद करती है, पर इसको थोड़ा सावधानी से उपयोग करना है। चिकित्सा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण पौधा है। स्वाद में काफ़ी कड़वा होता है और इस पौधे के सभी हिस्से कड़वे होते हैं। ये खून को साफ़ करती है, इसीलिए इसका प्रयोग त्वचा विकार, खरोंच, फोड़े आदि में किया जाता है ठीक करने के लिए। और इसका काढ़ा बनाकर पीने से लीवर की बीमारी भी ठीक हो जाती है मुख्य रूप से। लेकिन मित्रों, इसका प्रयोग बुखार ठीक करने में होता है। यहाँ तक कि ये डेंगू, चिकनगुनिया, वायरल बुखार और मधुमेह आदि में भी बहुत लाभकारी है। ये कब्ज को दूर करता है, और एक एडिमा जो रोग होता है, असामान्य सूजन हो जाती है शरीर में, ये उस रोग को भी ठीक करने में बहुत मददगार है। लेकिन जिनको हाई बीपी की परेशानी है वो थोड़ा सावधानी से वैद्य की सलाह से ही इसका उपयोग करें। अगली जो औषधि है ये है पपीते के पत्ते। जैसे सभी जानते हैं कि ये भी डेंगू के रोग में काफ़ी सहायक है ठीक करने में, और इसका जूस काफ़ी कड़वा होता है, लेकिन इसमें काफ़ी औषधीय गुण होते हैं। इसके जूस से डेंगू, कैंसर, हार्ट की बीमारी, शुगर व आंतों के जो परजीवी बैक्टीरियाज होते हैं वो सभी ठीक हो जाते हैं। बॉडी की इम्यूनिटी काफ़ी बढ़ाता है ये, और इसकी जो ताज़ी छोटी पत्ती होती हैं उनसे हमें जूस बनाना चाहिए, उससे प्लेटलेट्स तेज़ी से बढ़ते हैं। सर्वाइकल, ब्रेस्ट, लिवर, लंग कैंसर में ये उनको ठीक करने में काफ़ी सहायक है। और ये खून में मित्रों वाइट ब्लड सेल्स बढ़ाते हैं, इसीलिए मलेरिया रोग में भी ठीक करने में काफ़ी मदद करते हैं। पर इसका जूस सावधानी से लें, अधिक ना लें, 1 से 2 चम्मच। अगली औषधि मैंने यहाँ पे ली है रामा तुलसी।
आपको जो सुविधा से मिल जाए शाम तुलसी आप वो भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी गुणकारी हैं। तो ये जो तुलसी है मित्रों, ये शरीर की कमजोरी को दूर करती है, सर्दी जुखाम दस्त मानसिक तनाव आदि को कम करती है। इसमें एंटी स्ट्रेस गुण पाए जाते हैं और मुंह के अंदर के जो रोग हैं उनको भी ठीक करने में ये बहुत सहायक है। लगभग मुंह के अंदर के सभी रोगों में ये मदद करती है ठीक करने में। मुंह से आने वाली बैड स्मेल, पायरिया, इन सभी को ठीक करती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और ये गले की खराश, सर्दी जुखाम, कैंसर, डायबिटीज़ उन सब से भी बचाने में बहुत मददगार है। शरीर में अगर यूरिक एसिड को कम करना है, किडनी से पत्थर निकालने में भी मदद करती है। ये पेट में दर्द, कब्ज, एसिडिटी समस्याओं से राहत दिलाती है। कुल मिलाकर ये एक ऐसी सात्विक औषधि है, वैदिक काल से है। ये अपने आप ही शरीर में पता लगा लेती है कहाँ कहाँ प्रॉब्लम है, तो ये ठीक कर लेती है। अगली औषधि है एलोवेरा। ये इम्यूनिटी बढ़ाता है, बदलते मौसम के साथ शरीर की कमजोरी को दूर करता है और ये कोशिकाओं में नाइट्रिक ऑक्साइड और साइटोकिन्स का शरीर में उत्पादन करता है, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, पाचन शक्ति को दुरुस्त करता है, मेमोरी बढ़ाता है, तनाव कम करता है, गठिया के रोग में लाभकारी है। शरीर में अगर कहीं जलन और सूजन है उसको भी ये कम करता है इसका जूस। ये कोलेस्ट्रॉल से बचाता है, डायबिटीज़ कम करता है, सर्दी जुकाम में लाभकारी है, सूखी खांसी में भी फ़ायदा करता है और कॉन्स्टिपेशन की समस्या को भी दूर करता है। लास्ट ये वाली औषधि मैंने यहाँ ली, जैसे आप सब जानते हैं, हल्दी है। आप ताज़ी हल्दी मिल जाए उसका प्रयोग करें। मैंने यहाँ पे सूखी हल्दी का पाउडर लिया है, जिसको थोड़े से पानी में इसका मैंने घोल बना लिया है, क्योंकि आखिर में हम सभी औषधियों का जूस बनाएंगे। हल्दी के गुण से वैसे ही आप परिचित हैं, इसमें अनेकों गुण हैं, करक्यूमिन का भंडार है इसके अंदर और सर्दी जुकाम में भी सहायक होती है, तासीर गर्म होती है हल्दी की इसीलिए, और शरीर की प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाती है। तो आइए हम शुरू करते हैं इन धीरे धीरे औषधियों को मिक्स करके जूस बनाने के लिए। ध्यान रहे, एक व्यक्ति के लिए 4 ग्राम पत्ते लें। अंदाज से मैं आपको बताती हूँ, जैसे हमने अड़ूसा के पत्ते लिए, अगर आपके पास मेज़रमेंट है तो ठीक है, नहीं तो 4 ग्राम की मात्रा बताई जाती है। तो इस तरह से 3 से ये 4 पत्ते जो हैं इतने पर्याप्त हैं एक व्यक्ति के लिए जूस बनाने के लिए। हम धीरे धीरे इनको मिक्सी जार में डालते हैं। पहले हम इनका सूखा पेस्ट बनाएंगे, क्योंकि गिलोय थोड़ा समय लेती है पिसने में, और आवश्यकता अनुसार पानी मिलाएंगे धीरे धीरे करके। काल में एक तुलसी तो मैंने डाल दिया था। ये अड़ूसा के पत्ते छोटे करके डालते हैं। पपीते के पत्ते का एक छोटा टुकड़ा लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एलोवेरा और हमारा गिलोय। गिलोय भी मिलाती है। अब इसमें हम एलोवेरा का गूदा डाल देंगे, इसको ऐसे निकाल के, और ज़रा सा, बिल्कुल ज़रा सा पानी मिला के पहले हम इसे पीस लेंगे, क्योंकि अगर आपने पानी अभी मिला दिया ज़्यादा तो फिर ये गिलोय पीसने में दिक्कत करती है। ये देखिए, इस तरह से ये पेस्ट तैयार हो गया। अभी इसमें हमने पानी नहीं मिलाया था, इसको सूखा पीस लें तो इसमें आसानी से पिस जाती है। अब इसमें मैं मिला रही हूँ ये हल्दी का जो हमने घोल बना के रखा था, उसको मिला दें और साथ ही आवश्यकता अनुसार पानी मिलाएं। आप कितने लोगों के लिए ये जूस बना रहे हैं? अभी मैं इसको 3 लोगों के हिसाब से तैयार कर रही हूँ। पहले इतना पानी मिला के हम चला लेंगे, बाद में हमारी आवश्यकता अनुसार और मिला सकते हैं। ये इस तरह से तैयार हो गया है पिसा हुआ जूस। इसको हम छान लेते हैं। ये इस तरह से जूस इसमें छान लिया है हमने कांच के बर्तन में, और ये बचा हुआ है, इसमें अभी हम पानी डालकर इसका और जूस बनाएंगे। एक बात यहाँ ध्यान रखें, अगर ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो 4 ग्राम के हिसाब से औषधि पत्ते बढ़ाते जाएं। देखिए मित्रों, हमारा ये औषधि का जूस तैयार है। इसको रखना नहीं है, तुरंत बनाकर पी लेना है, तभी इसका हमें सर्वाधिक लाभ मिलेगा। और क्योंकि हमने इसमें एलोवेरा मिलाया है, इसलिए इस जूस को पीने के बाद कुछ कदम ज़रूर चलें, बैठ नहीं जाएं, क्योंकि तभी हमें जो कफ में ना उस परेशानी में राहत मिलती है उससे। और एक बार में कम से कम 200 ml ज़रूर लेना है। इस तरह से मेजरमेंट कप मिलते हैं, आप उनका भी प्रयोग कर सकते हैं। ये अभी 150 ml है। आप शुरुआत 150 ml से ही करें।
और ये काफ़ी लाभ करेगा आपको सर्दी जुकाम, और आपको एकदम से एनर्जी फ़ील होगी इसको पीने के बाद। जैसे मैंने बताया, ज़रूर कुछ कदम चलें, चाहे घर के अंदर ही चलें, और उसके बाद फिर आराम करें। तो मित्रों, ये तैयार है हमारा ये औषधियों का जूस। ये आपको बचाएगा सभी तरह के वायरल इन्फेक्शन से। अपने सुझाव शंकाएँ ज़रूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। और भी कई औषधियों और रेसिपीज़ के वीडियो हमने अपलोड किए हुए हैं आपकी सुविधा के लिए, उनका आप लाभ उठाएं, और आपके किसी तरह के डाउट के लिए हमसे संपर्क करें। वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे। धन्यवाद।